इतनी मेहनत करो, इतना मतलब यू शुड जस्ट फॉरगेट अबाउट एवरीथिंग, शुड बी सेकेंडरी। आपकी मजा जो है ना वो सेकेंडरी हो जाना चाहिए जी। आप बिल्कुल मजा कीजिए क्योंकि उम्र है, हमने भी किए हैं, लेकिन पूरा दिन जो है ना, पूरा दिन डेडिकेटेड होना चाहिए आपको अपना क्राफ्ट सीखने के लिए। सिर्फ सीखो 30 साल तक